सोमवार बरगड़ टाउन थाना पुलिस 4000 ऊर्ध्व कप सिरप जबत करने सहित 17 जन को गिरफ्त करिछि। सांबादिक सम्मेलन में यह सूचना देइछन्ति बरगड़ एसपी पीएस मीना। सूचना अनुसार विशेष सूत्रु बरगड़ थाना पुलिस कप सिरप चालाण होता नहीं सूचना पाई चढ़ाऊ करी कोरेक्स कप सिरप थिबा 30 पेटी जबत करिथिला, जेउथिरे 4475 बोतल थिला। जबत कप सिरप मूल्य 11 लाख टंका अधिक हेबो बोली जणा पड़िछि। अभियुक्त मानक ठारू 2टी 4 चकिया जान, गोटे बाइक और 3टी मोबाइल जबत होइछि। ए कप सिरप कोलकाता आसीथिबा नै प्राथमिक तदंतरु जणा पड़िछि। आज आम टाउन थाना टीम आम गोटे भल खबर पाई से खबर उपर आम टीम एक्ट करके रेड करी और रेड रे आमर भल से सफलता पाई। ए रेड रे आम बहुत गुड़ाई जे एस कफ जे अच्छी कोरेक्स से 4475 से 4475 से बोतल सीज करी। टोटल 30टा कार्टून थिला। गोटे पिकअप और गोटे मारुति सुजुकी अर्टिगा गाड़ी, 2टा गाड़ी मझे ये लोडिंग करके जाऊे। तो या सहित आम टोटल से स्पोर्ट्रु 4 जना को अरेस्ट करके इन्वेस्टिगेशन जे जहाँ जहाँ को से सप्लाई करिवार थिला सप्लाई करुथिले और जो पेडलर अच्छी टोटल 17 जना को एबे जाए अरेस्ट करी। ये इठी आउ भी बहुत गुड़े केस भी 1750 सीज होइछि और बाकी जिनस भी सीज होइछि। ये आमर भेडेन रोड जो केनाल रास्ता अच्छे से रास्ता जाऊे से गाड़ी सीट गोटे साइड रो आसुला से टाइम आमर इंटरसेप्ट कर ये कोलकाता रो आसी जमी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन चली आम इन्वेस्टिगेशन करुँची या पचर जेठी जेठी सप्लाई होती भी धरा जाए। विभिन्न राज्य बड़े आपंकर जो रही विभिन्न थाना मान जो कर्तव्य रही जो हिसाब से नाकाबंदी करा जो हिसाब से जांच करा कहीं ना कहीं कौटी किसी कमी रही जो हिसाब से कहवा आम साइड छत्तीसगढ़ जाऊँ कि सरीपल्ली आड़ जो आसुँ रायपुर जो आसूँ सहेला जो रही सहेला बड़े डोला चुटी बड़े दृष्टि दि जाए टाउन भर को प्रवेश कर एबे तो आमर टाइम टाइम रे सरप्राइज चेकिंग भी करुँची। गत 1 वर्ष रे डाटा अच्छी ये वर्ष आम 806 kg गांजा सीज होती। टोटल 18,000 रु ऊर्ध आम ये कफ सिरप बोतल सीज करी। ये वर्ष रे 5.7 ग्राम ब्राउन सुगर 3,900 रु ऊर्ध आम इंजेक्शन सीज होती और ये टैबलेट जे नौ से 12,500 टैबलेट सीज होती। पॉपी स्ट्रो आम 2 kg सीज करी और केस होती आम या सहित 5,71,000 केस भी होती। ए ईयर रे पूरा डाटा अच्छे। बरगड़ हरिश्चंद्र भोई रिपोर्ट खबर ओडिशा।